आज हम फोर्थ पार्ट में बात करते हैं ट्रेन का ड्राइवर 4 बार छोटे हॉर्न क्यों बजाता है। 4 छोटे हॉर्न का इस्तेमाल भी कम ही किया जाता है। किसी ट्रेन का लोको पायलट 4 बार छोटे हॉर्न बजाता है और ट्रेन चलते हुए रुक जाती है तो इसका मतलब यह है कि इंजन में खराबी आने के कारण ट्रेन आगे नहीं जा सकती। इसका एक संकेत यह भी है कि रेलवे ट्रैक पर आगे कोई दुर्घटना हो गई है जिस वजह से ट्रेन आगे नहीं जा सकती। वास्तव में 4 छोटे हॉर्न बजाने का मतलब ये संकेत देता है कि ट्रेन में तकनीकी खराबी आ गई है। लंबी वीडियो होने के कारण टॉपिक को पार्ट्स में कवर किया है। डिस्क्रिप्शन और कमेंट में लिंक चेक करें। चैनल को सब्सक्राइब शेयर करें।